बैग हो या कोई सूटकेस हो, तो हम उत्सुकतावश या फिर लालच में कभी कभी उस चीज़ को हाथ लगा लेते हैं या अपने घर ले जाते हैं, या ये सोचते हैं कि चलो देखते तो हैं उसमें क्या है, और उस चक्कर में बड़े बड़े हादसे हो जाते हैं। यही बताने की हम कोशिश कर रहे हैं इस बार हमारी स्टोरी में, और उसी लिए हमारी स्टोरी की शुरुआत होती है एटीएम की कहानी से, क्योंकि अभी डिमोनेटाइजेशन चल रहा है और नोटबंदी चल रही है, तो हमारे घर में बिल्कुल पैसे नहीं है। 2000 के नोट रखे हैं, लेकिन 2000 के नोट से ना सब्जी तरकारी आ रही है, ना राशन आ रहा है, ना आटा मिल रहा है, ना लौकी मिल रही है। तो अब हमने ये डिसाइड किया है कि हम एक नए एटीएम जाएंगे। भारत बैंक करके एक बैंक है जहाँ पर ना उनके एटीएम में 100 रुपए के नोट मिल रहे हैं। तो हमारी पूरी फैमिली डिसाइड करती है कि एक दिन पूरा पिकनिक मना के पूरी की पूरी फैमिली सुबह सुबह चली जाएगी, एटीएम के आगे लाइन लगाएगी और हम सब वहाँ से छुट्टे यानी कि 100 रुपए के नोट लेकर आएंगे। वहाँ पर हम लाइन में लग के पैसे तो निकाल लेते हैं, लेकिन कपी जो मेरा छोटा देवर है वो रह जाता है और एटीएम में थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, तो उसको और वेट करना पड़ जाता है। और हादसा कुछ ऐसा होता है कि उसके हाथ में बॉम्ब आ जाता है। जो उग्रवादी है या जो भी आतंकवादी है, उसने उसके हाथ में बॉम्ब थमा दिया है और वो कहीं रफू चक्कर हो गया है, बहाने से बॉम्ब थमा दिया है। अब उस बॉम्ब का क्या होगा, हम उसे कैसे डिफ्यूज़ करेंगे, जैसे कि हमें आता है डिफ्यूज़ करना, ओ गॉड तो हम उसका क्या करने वाले हैं और कैसे सारी भीड़ को बचाएंगे, एटीएम को बचाएंगे जिसके अंदर पैसे भी हैं तो ये पूरी कहानी है कि कैसे हम अपने आप को सेव करेंगे और लोगों तक ये मैसेज भी पहुंचाना है कि अब तो आप बड़े हो जाइए, प्लीज़ समझदार हो जाइए, किसी भी अनजान वस्तु को हाथ मत लगाइए। मेरा न्यू ईयर बहुत अच्छा गया, नॉट वेरी इवेंटफुल बिकॉज आई डिडंट गो एनीवेयर, क्योंकि हम लोग 30th को शूट कर रहे थे, 31st को भी शूट करने वाले थे। हमें लास्ट मोमेंट पे पता चला कि हम शूट नहीं कर रहे हैं, हमें लास्ट मोमेंट पे पता चला कि हमारी फर्स्ट को भी छुट्टी है। तो आई वाज नॉट एबल टू प्लान एनीथिंग। मैंने प्लान्स बहुत बड़े बड़े एलैबोरेट बनाए थे, बट कुछ नहीं कर पाई। आई स्टेड एट होम, हैड अ होम पार्टी फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ, एंजॉयड एट होम। तो 2017 में हमने क्या रेजोल्यूशन सेट किया? रेजोल्यूशंस में मैं इतना विश्वास करती नहीं हूँ, बट अगर मैं कोई रेजोल्यूशन करूँ या कुछ ठानूँ तो वो ये होगा दैट आई विल ट्राई टू मेक माई सेल्फ वेरी हैप्पी, काम, क्योंकि मैं थोड़ा परेशान रहती हूँ कि सीन अच्छा होना चाहिए, तो टाइम पे शूट पे पहुँचना चाहिए, तो आगे क्या करना है करियर का, देयर इज सो मेनी क्वेश्चंस इन योर माइंड। तो दिस टाइम आई डिसाइडेड थोड़ा सा अपने आप को काम डाउन करके आई विल टेक लाइफ एज इट कम्स, which is a very nice thing. Okay, so lastly अपने viewers को क्या I would like to tell all our viewers that this story जो कि हम लेकर आ रहे हैं, it's again a very big message, और इसी तरह से हम आगे भी मैसेजेस वाली स्टोरीज लेकर आएंगे, आपका एंटरटेनमेंट करते रहेंगे। आप भी बस हमें देखते रहिए, मंडे टू फ्राइडे रात 9 बजे सब टीवी पर।